मुझे भी याद है जब मैं 16 का था, I was not even allowed to drive Activa to school, पर यहाँ पे लोग कार में जा सकते हैं, that's so shocking for me to believe. So hey guys, welcome back. And जिस हनूर को आप कल तक देखते थे as a student, he's no more a student anymore because yesterday I finished my last class, last final project, last final exam. And maybe last degree as well because I finally finished my master's degree. Abhi officially matlab convocation and degree hasn't happened yet because pandemic is going on. So online hume bata diya gaya hai ki I have graduated and I've got some of emails. But I think that last year, maybe in like fall 2021 or you can say May 2021, I will have another convocation as a master's student as well. But for now, you can enjoy my undergrads conversation because I know it's pretty much similar. Hi hone wali hai. And ab tak matlab kafi kuch change hua hai, but one thing will never change, that is Hanur flexing his iPad Pro 2020. So aapko pata that this case which I got for free is like the Moco case, but isme ek hi problem hai that Apple Pencil sometimes fell off, to kafi videos mein gir chuki hai. So that's why I wanted a case jisme Apple Pencil intact rahe and also the case which add border protection, kyunki borders mein agar ye iPad aise gir jaye to bach jaye. So that's why this case, which is by Pro Case. So this case will solve all those problems because isme ek holder hai. The holder will keep the Apple Pencil intact and my iPad Pro will stay safe. मुझे सबसे ज़्यादा हैरानगी इस बात को लेकर होती थी कि जिस कंट्री में पीपल कैन बाय अ कार एट $3,000 और $5,000, वाई वुड दे इवन कंसिडर बाइंग अ गोल्फ कार्ट एट $5,000 to $7,000. बट नन द लेस आप सेकेंड हैंड गोल्फ कार्ट भी अराउंड $2,000 के आसपास ले सकते हो. So hi guys, welcome to Peachtree City. So this is known as Golf Cart City of America. So जैसे कि मैं Cambridge में गया था, so Cambridge was known as the cycle city of UK. अब ऐसे ही ये city बहुत unique है because यहाँ पे 80% of the households have a golf cart. और in fact यहाँ पे मतलब school के बच्चे भी golf cart में ही जाते हैं. तो अभी मैं जा रहा हूँ लेक, वहाँ पे जाके आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कितने लोग gather हुए हैं, even though it's a lockdown, or you can say lockdown is kind of over. I'll explain there. So you guys will not believe that Georgia's governor was the first one to announce that lockdown is over in Georgia. And Georgia ke governor ko dekh ke governors of South Carolina and Tennessee also announced ki matlab they will be opening not just restaurants or barbershop but also movie theaters. So iske dekh ke matlab people were pretty shocked, kyunki agar aap barber ke shop jaoge matlab you are so close to them, aapke matlab virus hone ke chances bahut badh jate hain. Aur uske baad if you go to like a movie theater, to uske baad you can pretty much spread out in the entire movie theater. To is karan main to nahi jata, matlab main to kahin bhi nahi jata, but iske baad kai Georgia ke residents ne around 50,000 petitions were signed to keep the lockdown or like to make it happen again, taki lockdown dobara ho jaye. Par ab tak matlab unhone change nahi kiya, and I think Trump is gonna reopen the economy pretty soon as well. And now talking about this lake is pretty famous in Georgia. यहाँ पे एक movie भी film हुई थी, that was Sweet Home Alabama. I'm pretty sure you must not have seen it क्योंकि मैंने खुद नहीं देखी. और इस lake की specialty है, यहाँ पे मतलब लोग बहुत picnic मनाने आते थे, अभी भी आते हैं because like lockdown is over. जब lockdown नहीं भी over था तब भी Sunday बहुत rush होता था, अब और ज़्यादा हो गया. तो यहाँ पे अभी भी बहुत ज़्यादा cars है, पर अगर आप Sunday आओगे it will be completely packed and कोई भी social distancing दूर दूर तक practice नहीं कर रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे मतलब this is like Republican स्टेट. तो ये उन्हें लगता है कि दिस इज़ लाइक अ सबब, तो सबब तक वायरस नहीं पहुंचा, बट एक्चुअली पहुंच चुका है. सो पीपल आर नॉट एज केयरफुल एज दे आर इन लाइक न्यूयॉर्क और मे बी इन इंडिया. एंड यहाँ पे मतलब पिकनिक के लिए यहाँ पे तीन चार शॉप्स हैं. तो दिस इज़ लिकर शॉप, ऑन दैट साइड देर इज़ ट्यूना शॉप. और मतलब ये सारी शॉप्स खुली होती थी पहले, बट नाउ फॉर ऑब्वियस रीजन ऑल आर क्लोज. बट जब मतलब पेंडेमिक नहीं था, दिस एरिया यूज टू बी मोर पैक इवन ऑन संडेज दिस टाइम. तो तब बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता था.
and this lake is also popular for fishing. एक जगह मौत दूसरी जगह खाई. सो ब्रिज को क्रॉस करके आई हैव कम टू द अदर साइड ऑफ द लेक एंड हमने वहाँ पे पार्क की थी अपनी गोल्फ कार्ट. तो यहाँ से मुझे वंस अगेन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की याद आ रही है फ्रॉम द बोटिंग पार्ट. तो वहाँ पे कहते थे पंटिंग. या सो जस्ट लाइक दैट. मैं डर के शायद गिर जाता. अब हम चले स्कूल की तरफ. तो यहाँ पे कल्चर ऐसा है दैट इवन इफ यू आर 16 यू कैन ड्राइव अ कार एंड यू कैन ओन इट. सो दैट वाज सुपर सरप्राइजिंग. आपको यहाँ पे उन्हें 16 की एज में लाइसेंस परमिट मिल जाता है तो आप गोल्फ कार्ट कार सब चला के स्कूल जा सकते हो. सो दैट्स सो कूल. सो मैं कह रहा था यहाँ पे कल्चर ऐसा है दैट यू कैन ड्राइव एंड ओन अ कार एट द एज ऑफ 16. तो मुझे अभी भी याद है जब मैं इधर है ना. अच्छा तो जब मैं 16 साल का था इंडिया में. अच्छा फिर गिर गई. जब मैं 16 साल का था तब मैं इंडिया में मेरे लिए एक्टिवा चला के स्कूल जाना भी नामुमकिन था. यहाँ पे लोग कार में गोल्फ कार्ट में स्कूल जा सकते हैं. सो सुपर शॉकिंग फॉर मी टू बिलीव. अच्छा लेक इतना तो कंटिन्यूड है. सो पीसट्री सिटी में रहने के बहुत ज़्यादा फायदे हैं. नंबर वन इज़ द हाउस कॉस्ट. क्योंकि अगर आप एटलांटा डाउनटाउन में घर खरीदने जाओ इट विल बी वेरी हार्ड टू फाइंड वन लेस देन $1 million दैट इज़ क्लोज टू 7 crore rupees. बट पीसट्री सिटी में आप आराम से $3 lakh to $4 lakh के बीच में खरीद सकते हो. एंड नंबर टू रीज़न इज़ द क्राइम रेट. क्योंकि एटलांटा डाउनटाउन में और यू कैन से सबर्ब्स में क्राइम रेट बहुत ज़्यादा कम है एज़ कम्पेयर टू इन एटलांटाज डाउनटाउन. तो इस कारण यहाँ पर रहना बहुत लोग प्रेफर करते हैं. और मैंने यहाँ पर कई बार केसेस देखे हैं अगर आप अपना वॉलेट भी ड्रॉप कर दो तो भी आपको पीछे से एक बंदा भाग के पकड़ाने आ जाएगा. एंड नंबर थ्री रीजन इज द स्कूल्स. क्योंकि यहाँ पे आपको घर उसके पास खरीदना पड़ता है जहाँ पे स्कूल्स बेटर हों. सो द नंबर वन रीजन ऑफ मोस्ट ऑफ द फैमिलीज मूविंग टू पीसी सिटी इज द बेस्ट स्कूल्स अराउंड इट. सो फाइनली रीच्ड एन हाई स्कूल इन अमेरिका. तो यहाँ पे भी हाई स्कूल्स पे कंपटीशन होता है जैसे कि अमृतसर में या फिर इंडिया में कंपटीशन. मुझे भी याद था कि कौन सा स्कूल ज़्यादा प्लस टू की परसेंटेज निकालता है. बट यहाँ पे कंपटीशन होता है किस स्कूल से ज़्यादा बच्चे MIT हार्वर्ड जाते हैं. तो यहाँ पे भी मतलब हर कॉलोनी हर काउंटी में जितने भी हाई स्कूल्स हैं वो ऐसे कम्पीट करते हैं. एंड अदर देन दैट यहाँ पे जितने भी हाई स्कूल्स हैं दे आर जस्ट लाइक कॉलेजेस इन अमेरिका. तो आपको एक क्लास में बैठने की जगह जब मतलब इंडिया में जब मैं था तो एक क्लास में बैठना होता था और डिफरेंट टीचर्स आते रहते थे हर पीरियड में. पर आपको यहाँ पे अपने पीरियड के लिए क्लास टीचर की क्लास में जाना पड़ता है. सो लाइक जस्ट लाइक इन कॉलेज तो ये क्लास टीचर की है तो उस टीचर की क्लास में यू विल लाइक कीप ऑन मूविंग टू डिफरेंट क्लासेस. सो जस्ट लाइक इन कॉलेज ज़्यादा मतलब डिफरेंस नहीं है. एंड अदर देन दैट दिस इज़ द गोल्फ कार्ट पार्किंग. तो यहाँ पे हाई स्कूल के बच्चे सभी यहाँ पे पार्क करके अपनी गोल्फ कार्ट या फिर कार्स की पार्किंग वहाँ पे है. तो आप कार में भी आ सकते हो गोल्फ कार्ट में भी आ सकते हो पार्क करके देन यू गो टू स्कूल दैट इज़ राइट बिहाइंड मी. तो अब हाई स्कूल में अलाउड होता है गोल्फ कार्ट में आना पर मिडिल स्कूल और एलिमेंट्री स्कूल में नहीं होता. सो हाई स्कूल का मतलब 9th के बाद. एंड आई डोंट वॉन्ट टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन मतलब इंडियन हाई स्कूल एंड अमेरिकन हाई स्कूल. बट थोड़ा सा इन ब्रीफ बता देता हूँ कि इंडिया में मतलब एकेडमिक्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं और यहाँ पे क्लब पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा होती है नेक्स्ट लेवल मिडिल स्कूल में एलिमेंट्री स्कूल में एंड हाई स्कूल में. एंड अदर देन दैट इट्स प्रीटी मच सेम जैसा आपने देखा होगा इन नेवर हैव आई एवर दैट हैज़ बिकम माई फेवरेट टीवी शो सो फार. तो लॉकर कल्चर बाकी सेम कल्चर यहीं पर होता है. एंड दिस इज़ द सॉकर ग्राउंड एज वेल एज मतलब जितने भी इवेंट्स होते हैं बड़े बड़े वो यहीं पर होते हैं. ओके सो ये तो हो गए प्रोज बट देर आर सो मेनी कॉन्स ऑफ लिविंग इन द सिटी एज वेल. तो आपने वैसे ही देखा होगा दैट यहाँ पे लॉन्स वगैरह बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं. सो इट्स सो डिफिकल्ट टू मेंटेन. एंड ऑल्सो इफ यू हैव सीन माय नेम इज़ खान सो सम पार्ट ऑफ दैट मूवी वॉज शॉट इन जॉर्जिया एंड सम पार्ट्स हियर एंड देयर. तो वहाँ से भी आपको आइडिया पता चल सकता है कि जॉर्जिया हैज़ सो मेनी जंगल्स. जब मैं मतलब पहली बार लैंड भी किया था ना इन एटलांटा तो मुझे लाइक ग्रीनरी ही दिख रही थी सिर्फ जंगल ही जंगल दिख रहे थे मुझे बिल्कुल भी बिल्डिंग्स नहीं दिख रही. सो दैट्स वाई यहाँ पे एक बड़े पेड़ के गिरने के कारण पावर कट हो सकता है जैसे पहले हुआ था यू मस्ट हैव सीन इट. और एक बड़े पेड़ के गिरने के कारण एक घर भी टूट सकता है बिकॉज लाइक मोस्ट ऑफ द हाउसेज आर बिल्ड विद वुड. सो दैट्स वाई यू हैव टू कंसिडर दैट फैक्ट बिफोर इवन मूविंग टू पी सी सिटी. बाकी घर बहुत सोने गया सोने सोने घर सोने सोने स्कूल मज़ा ही आ गया.